अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, वेलकम टू यूनियन पब्लिक स्कूल। मेरा नाम मोहम्मद मुन्ना मुश्ताक है। आज हम लोग फिर एक नए टॉपिक के साथ हाजिर हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। एक चीज़ समझने की बात है कि अल्फ़ाबेट में पहला लेटर जो है वो है ए। आज हम लोग ए के बारे में एक नए तरीके से जानने की कोशिश करेंगे। वो ये है कि ए की आवाज़ क्या क्या है, ए की आवाज़ कितनी है। तो देखिए ए की आवाज़ यहाँ मैं 4 दिया हूँ। ए की 4 आवाज़ है। क्या क्या? आ ए ओ। अरे उर्दू में देखेंगे तो अलिफ मद आ ए ओ। प्यारे बच्चों, काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि हम इसको समझें कैसे कि ए की जो है अलग अलग आवाज़ होती है, बिल्कुल अलग अलग आवाज़ होती है ए की सिर्फ। अब देखिए यहाँ एक चीज़ देखिए, अलमाइट अल अल। अब देखिए अलमाइट में एक चीज़ ध्यान दीजिए, अ की आवाज़ आ रही है, यानी अलिफ की आवाज़ आ रही है ना। नेक्स्ट क्या है? जार। देखिए यहाँ खींच के पढ़ते हैं जार, तो मतलब यहाँ आ की आवाज़ आ रही है। और यहाँ उर्दू में देखेंगे तो अलिफ मद की आवाज़ आ रही है। इसी तरीके से अगर हम इसको पढ़े, इस ए को, तो यहाँ आवाज़ क्या आ गया किसके? क्या पढ़ेंगे इसको? के ए। इसका मतलब अभी ए की आवाज़ आ रही है ए, तभी ना होगा ये केबल, तब इसका हम क्या पढ़ेंगे? केबल। अगर इसी जगह अगर हम लोग उसको किसी और चीज़ से जोड़ें, मान के चलिए हम अलिफ मद आ से जोड़ें, यानी ये आ से जोड़ें, तो क्या हो जाएगा? काबल। अजीब लग रहा है, सुनने में अजीब लग रहा है। इसीलिए प्यारे बच्चों आपको जाननी पड़ेगी ये बात कि आवाज़ कौन कौन सी आवाज़ है, ए की आवाज़ क्या है। इसी तरीके से एक एक लेटर्स के बारे में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। अब देखिए लास्ट एक मिसाल दिया हमें, यहाँ भी एक ए है, इसकी आवाज़ चेंजिंग है। देखिएगा क्या है यहाँ? ओ, कॉल, ओ, यानी इसकी आवाज़ आ रही है। अब देखा जाए हिंदी में तो इसकी आवाज़ आ रही है ना, कॉल। अब इसको अगर हम किसी और लेटर के साथ जोड़ रहे हैं, जैसे हम अगर मान के चलिए ए के साथ जोड़ रहे हैं तो कैल हो जाएगा। मतलब जब जिसकी आवाज़ जैसी है हमको वैसे अदा करनी है। अब एक बात इंटरेस्टिंग ये है कि ये चेंज कैसे हो रहा है, इसके लिए हम लोग एक नए टॉपिक के साथ आएंगे। पहले हम लोग इसकी आवाज़ को पढ़ना है, फिर ये सीखेंगे कि किस लेटर के बाद कौन सा लेटर आने से उसकी आवाज़ बदल जाती है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है आगे, मेरे बच्चे देखने की कोशिश कीजिएगा। अब आता है इसी तरीके से बी में। बी की ज़्यादा आवाज़ नहीं है, बी की सिर्फ एक आवाज़ है, वो है ब। या उसी को बे पढ़ते हैं उर्दू में, देखिए इसको बे भी पढ़ते हैं, बा भी पढ़ते हैं, डजंट मैटर, क्योंकि दोनों काम देगा अभी। ठीक है, जैसे बी की ज़्यादा आवाज़ है, बी हम लोग क्या पढ़ेंगे तो बैट, सही है। बी की आवाज़ आई, बॉल, इसमें बी की आवाज़ आई, बट एक ही हम लोग यहाँ ध्यान नहीं देंगे, हम लोग से यहाँ बी पे ध्यान देंगे। अब यहाँ बैलून, बी की आवाज़ आई, तो यहाँ बी की आवाज़ जो है हिंदी में इसको बा पढ़ते हैं और उर्दू में इसको बा या बे पढ़ते हैं। तो देखिए बे पढ़ेंगे तो बैलून, बहुत आराम से उसकी आवाज़ निकल गई। ठीक है प्यारे बच्चों, बहुत आसान है। बी में उतना कोई आवाज़ की किस्म नहीं है, या एक आवाज़ है, उसको आपको ध्यान देना है। अब आती है सी में। ये काफ़ी ट्रैप है, इसको ध्यान देने की जरूरत है। ये कहीं ना कहीं हम लोग को फंसा देता है जाके। कैसे फंसाता है देखिए, सी की 2 आवाज़ है, कभी क स, यानी उर्दू में कभी काफ की आवाज़ है, कभी सीन की आवाज़ है। ये बड़ा टेंशन की बात है ना, हम कैसे पहचानें, क्योंकि बच्चे हैं। अब हमको तो ये कोई दिक्कत आ रही है ना कि हम लोग कैसे इसको आइडेंटिफाई करें कि कब हम इसको क से बोलेंगे, कब इसको हम लोग स से बोलेंगे, यानी उर्दू में कब काफ से बोलेंगे, कब सीन से बोलेंगे, है ना। धीरे धीरे सब क्लियर हो जाएगा। बस आप इस चैनल के साथ बने रहिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, अगर चैनल में न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि हर न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुँचता रहे, हम लोग को थोड़ा सा मोटिवेशन मिले। नेक्स्ट क्या है, इसका एग्जाम्पल सी का। जैसे हम काव पढ़ेंगे तो क की आवाज़ आ रही है, यानी काफ की आवाज़ आ रही है। ठीक, अब इसी तरह देखिए कैन मीन्स है ना, आई कैन डू। हाँ सही बात, इस तरह बोले तो उसमें भी क की आवाज़ आ रही है, यानी काफ की आवाज़ आ रही है। अब देखिए आगे किसकी आवाज़, यहाँ भी सी है, बट यहाँ सी की आवाज़ क्या आ गया है? सीमेंट, यानी सीन की आ गया है, स की आवाज़ आ गई है। लेकिन एक बात और बताऊं कि ये कैसे चेंज होता है इनकी आवाज़, इसके लिए हम लोग अलग वीडियो बनाएंगे, अलग वीडियो में सीखेंगे। ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ होने वाला है। और पहले हम लोग इनकी आवाज़ पढ़ लें। तो आज हम लोग ए बी सी के बारे में पढ़ें, फिर नेक्स्ट पार्ट में
आज हम लोग ABCD के बारे में जाने, इसी तरीके से धीरे धीरे सारे लेटर्स की आवाज़ को हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए याद दीजिए। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।